जो अफराद थायराइड ग्लैंड, जोड़ों के दर्द या फिर गुर्दे में पथरी की तकलीफ में मुब्तला हैं, वो पालक के इस्तेमाल से इज्तनाब बरतें। पालक में मौजूद ऑक्जेलिक नामी एसिड क्रिस्टल्स में तब्दील हो जाता है, जो गुर्दों के लिए इंतहाई मुज़र है। लेकिन जिन लोगों को ऐसे मसाइल का सामना नहीं है, इनको पालक ज़रूर खानी चाहिए, क्योंकि पालक हमारे असाब और जहन पर मुफीद असरात मुरतब करती है। ये हमारे असाब और रगों में गैर ज़रूरी चर्बी जमा होने से रोकती है। इसमें मौजूद विटामिन ए की वाफर मिकदार जिल्द को मुनासिब नमी फराहम करती है। पालक जल्दी बीमारियों, कील, महासों और झुर्रियों से भी महफूज रखती है।